नमस्कार दोस्तों, प्रेम यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। प्रेम यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में रहे बेल आइकन को प्रेस करिए। हम जब वीडियो बनाते हैं वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। आज हम वीडियो में बताना जा रहे हैं किचन गैलेंडर मशीन कैसा रिपेयर करते हैं। उसको थोड़ा काम नहीं कर रहा है, चालू नहीं हो रहा था, उसमें क्या गड़बड़ी है हम उसको खोल के देख रहे हैं। आप भी वीडियो देखिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, वीडियो के ऊपर कमेंट करिए। वो मोटर का वायर टूट गया था, इसलिए वो मोटर नहीं चल रहा था। इसमें एक मोटर होता है, सबसे मेन मोटर का कॉइल तक गया नहीं, सोचा था मोटर का कॉइल गया बोल के चेंज करने सोचा था। अभी मोटर ठीक है, इसका मोटर का नीचे बेल्ट में वायर लगा के वायर टूट गया है। वायर कट होने का वजह से मोटर नहीं चल रहा था, इसलिए यही रिपेयर था। दूसरा कुछ रिपेयर नहीं है इसमें नहीं चलने का वजह बेल्ट भी लूज हो सकता है कभी। इसमें ज़्यादा इशू नहीं रहता है। हम अभी उसको कट करके जॉइन कर देता है। देखिए अभी वो ऊपर फैन घुमाने से उसका कैपेसिटर है, ये मोटर का कैपेसिटर है। कभी कभी फैन मोटर सोलो घूमने से कैपेसिटर चेंज करना पड़ता है। अभी तो ठीक है, कोई तब मोटर भी स्टार्ट हो रहा है, अब मोटर पे अच्छा फ्री से घूम रहा है। इसका फैन घुमाने से मोटर घूम रहा है। देखिए मैं इसको चला के एक बार चेक करता है। अब देखिए चल रहा है, अभी अच्छा चल रहा है, कोई वो नहीं है। बॉडी में शॉर्ट भी नहीं मारता है, कभी कभी फल जाने से बॉडी में शॉर्ट मारता है मोटर का। पूरा ठीक ठाक है, ठीक है। अभी हम इसको बंद करते हैं।
अभी हमारा कैलेंडर मशीन ठीक हो गया है, उसका ज़्यादा बड़ा इशू नहीं था, वो थोड़ा सा वाइट टूट गया था, इसलिए उसको ठीक कर दिया। पहले भी एक मोटर गया था, इसे चेंज किया। अभी वो थोड़ा बेल्ट का नीचे पड़ गया था वायर, इसलिए वो ठीक कर दिया। हमारा दूसरा वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में एक बेल आइकन को प्रेस करिए, वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा।